all the lovely ladies of Andaman this Christmas, New Year and Pongal coming to our city, the Panache. All types of sarees, casual sarees, formal sarees, party wear designer sarees, hand-loom sarees, hand-embroidered sarees, hand-worked sarees, bridal sarees, ready-to-wear sarees, designer, premium range of lehengas, ready designer blouses, hand-embroidered, handmade accessories along with customization and alterations all under one roof for the first time in the Port Blair, the Panache. नमस्कार, न्यूसाप्तक में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं रोहित। इस वक्त हम खड़े हैं जेएनआरएम कॉलेज के ऑडिटोरियम के यहाँ पर, और जैसा आप बैनर में यहाँ पर देख सकते हैं, 25th नेशनल इंटीग्रेशन एंड यूथ लीडरशिप कैंप ऑन ओकेशन ऑफ ऑल इंडिया स्टूडेंट एंड यूथ फेस्टिवल इन अ कॉपरेशन विद अंडमान निकोबार एडमिनिस्ट्रेशन, ऑर्गेनाइज बाय सेंट्रल कलकत्ता साइंस एंड कल्चर ऑर्गेनाइजेशन फॉर यूथ। तो अब हम बात करेंगे जेएनआरएम के एक सर है हमारे साथ, तो और उनसे हम जानेंगे यहाँ पर जो कैंप लगा है उस कैंप के बारे में। तो जैसा आप यहाँ पर देख सकते हैं, काफ़ी जो है लड़कियाँ यहाँ पर है, और इवन जो डिफेंस वाले हैं वो इन्हें सिखा रहे हैं। तो आइए हम सर से बात करते हैं। थैंक यू। दिस इज 25th नेशनल इंटीग्रेशन एंड यूथ लीडरशिप कैंप ऑर्गेनाइज बाई सेंट्रल कलकत्ता साइंस एंड कल्चर ऑर्गेनाइजेशन। वी हैव सिलेक्टेड पोर्ट ब्लेयर फॉर दिस ईयर। We have been organizing such national integration camps for last 24 years. This is the 25th year, all over country, and now in Port Blair, around 700 students have taken part in this camp. Most of them from colleges and schools from different parts of India and in Port Blair. Now you see, parade is going on, parallel classes is going on. Mostly students are from South Andaman division. Yeah, most students are from Port Blair and nearby states. Yeah, parallel classes are going on, taken by Indian Navy and Indian Army. These are girls batch, there's boys, and here is going on aerobics classes. Martial arts classes are also going on after this session. Song, recitation, drama, yoga are being held here at a regular basis, and from 9 a.m. to 4:30 p.m. all the classes are going on. In between, we have also arranged seminars on different subjects, that is in present crisis, to solve the present crisis here. Eminent scholars, professors and scientists are coming to attend the seminar in front of our students. Sir, aaj jo hai teesra din hai, to aaj jo hai jo ye national integration and youth leadership jo camp hai, ye aaj yahan par samapt ho jayegi, right? No, 31st our valedictory program will continue up to 31st, shuru ho gaya 24th. और एक चीज़ हम आपसे पूछना चाहते हैं कि इस वक्त जो है, जो बच्चे इस वक्त आपको देख रहे हैं, तो वो लोग आपसे मतलब इस जो कैंप में पार्टिसिपेट वो लोग कर सकते हैं या नहीं? अभी दे हैव ऑलरेडी रजिस्टर्ड एंड न्यू वन अभी जो नो नो इन इन बिटवीन वी कांट डू शो वी दोज हु हैव रजिस्टर्ड विल हैव टू अटेंड फॉर द 7 days एट स्ट्रेच। सर, यहाँ पर जो बच्ची है जो है, इसके अभी यहाँ पर जो परेड कर रही है, इसके बारे में ज़रा आप ब्रीफ कीजिए कि ये क्या। द परेड क्लास इज गोइंग ऑन, टेकन बाय इंडियन आर्मी। बेसिकली दिस ग्रुप इज फॉर स्कूल गर्ल्स, दे आर लर्निंग हियर फ्रॉम क्लासेस 6 टू अप टू कॉलेज लेवल, बट दीज आर स्कूल लेवल्स। Basically 9, 10, 11, 12 classes are here.
सोमेन कोनार सर से अब हम जानेंगे, जैसा यहाँ पर एरोबिक्स क्लास और डांस क्लास जो है ये चल रहा था, इसके बारे में भी दो शब्द हम इनसे जानते हैं। वी हैव सिलेक्टेड एरोबिक्स एज वन ऑफ द ट्रेनिंग आइटम्स। द स्टूडेंट्स आर वेरी इंटरेस्टेड learn and attend aerobic and dance classes. About 80 students in a group are taking part in one of aerobics and songs and other classes. We have divided 70 to 80 students in a section and they are getting training here. सर आपने इतनी अच्छे से हमें जो है जितने बच्चे यहाँ पर जो भी कैंप में आए थे उन सब के बारे में हमें बताया, तो सबसे पहले आप सर अपना परिचय एक विस्तार में दीजिए सर, क्योंकि आप जो काम कर रहे हैं ये बहुत ही अच्छे। आप इवन कलकत्ता से आप आकर यहाँ पर बच्चों को जो है ट्रेन कर रहे हैं, इवन आप ये भी कह रहे हैं कि इस बार जो है कैंप यहाँ पर ख़त्म होने के बाद आप दूसरे स्टेट में भी आप करेंगे, तो ये बहुत ही अच्छा एक नेक काम है सर। तो आप अपना बारे में और कुछ बताइए। आई एम शोमन कुनर, Assistant General Secretary of Centre of Calcutta Science and Culture Organization. We are organizing such national integration camps for 25 years. This is our silver jubilee year, and we are organizing, we have been organizing such national integration camps throughout different provinces of India. We have already conducted camps in Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal, Assam, Meghalaya, and Tamil Nadu, and other districts also, other states also. This year we have selected Andaman and Nicobar Island, that is Port Blair, as our venue. And we are overwhelmed with the responses from the students of different schools and colleges here. They are, you know, they are very enthusiastic and they are enjoying this camp to their heart's content. We are also happy to have them and give them trainings here. Sir, आप इससे पहले कभी आप अंडमान आए हो सर? This is our first attempt Andaman. कैसा लगा, यहाँ के बच्चे कैसा रिस्पॉन्स कर रहे हैं? Really we are very happy to organize our camp here, because we have about 700 students here who have registered previously, and they are very enthusiastic and they are enjoying this camp, and they are very disciplined and they are inculcating our aims and objectives, that discipline makes the nation great. तो आइए अब हम इसी विषय में इस प्रोग्राम के जो कोऑर्डिनेटर है डॉक्टर कंडीमुत्तु सर से हम जानेंगे। और जैसा हमने अभी आपको दिखाया है यहाँ पर बच्चे जो है मार्शल आर्ट्स कर रहे हैं, और इससे पहले हमने आपको दिखाया बच्चे योगा एरोबिक्स इवन परेड, और यहाँ पर जो कैंप लगा है इस कैंप के बारे में और भी हम जानते हैं डॉक्टर कंडीमुत्तु जी से। नमस्ते रोहित जी, सेंट्रल कलकत्ता साइंस एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन फॉर यूथ के ओर से 24 तारीख से 31 तारीख तक नेशनल इंटीग्रेशन कैंप का आयोजन किया जा रहा है, और इस कैंप का उद्घाटन 24 दिसंबर को पीबीएमसी के डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ऑडिटोरियम में संपन्न हुआ। यह कार्यक्रम इस ऑर्गेनाइजेशन द्वारा 25वां कार्यक्रम है। इससे पहले सेंट्रल कलकत्ता साइंस एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन फॉर यूथ ने 24 कैंप नेशनल इंटीग्रेशन कैंप को संपन्न किया, और उनका ये 25वां सिल्वर जुबली कैंप है जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में और जवाहरलाल नेहरू राजकीय महाविद्यालय में संपन्न हो रहा है। इसके लिए हम सब लोग और गर्व महसूस करते हैं। मैं इस कैंप का चीफ कोऑर्डिनेटर के नाते से कैंप में जो हर दिन का कार्यक्रम होता है उस कार्यक्रम के प्रति और संतोष भाव से आपको यह बताना चाहूँगा कि इस ऑर्गेनाइजेशन के जो चीफ जनरल सेक्रेटरी हैं श्री निमाई चंद्र परामानिक सर,
और सेक्रेटरी मैडम रीता पॉल जी और उनका जो पूरा टीम है वो बहुत तन्मयता के साथ अपने यहाँ पर करीब 700 स्टूडेंट्स ने इस कैंप के लिए रजिस्ट्रेशन किया हुआ है। उन बच्चों को पूरे दिन भर सुबह 9:30 बजे से लेकर के शाम को 4 बजे तक करीब 6 सत्र होते हैं और इन 6 सत्रों में और मार्शल आर्ट, योगा क्लासेस, फर्स्ट एड के क्लासेस और हर दिन किसी न किसी एक विषय पर सेमिनार भी होता है जिसमें हम यहाँ के और विषय के पारंगत ऐसे रिसोर्स पर्सन्स के द्वारा हम उनको उस विषय की जानकारी देते हैं। आज पूरे युवाओं के बीच में तीसरे दिन का जब कैंप चल रहा है तो हम देखते हैं एक बहुत ही उत्साह का और जोश का वातावरण है, माहौल है और पहले दिन से हर दिन कोई भी हमारे यहाँ एब्सेंट नहीं होता है। सारे के सारे जो और कैंपर्स हैं, पार्टिसिपेंट्स हैं, वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। यह कैंप 31 तारीख को समाप्त होगा और उस कैंप में पूरे 7 दिन के दौरान जो भी प्रशिक्षण और विद्यार्थियों ने लिया हुआ है उसका डेमोन्स्ट्रेशन होगा और तब एक कैंप समाप्त होगा। मैं अपनी ओर से और अपने ऑर्गेनाइजर्स और इस संगठन के चीफ जनरल सेक्रेटरी श्री निमाय चंद्र परामानिक सर, रीता मैडम जनरल सेक्रेटरी और उनके पूरे टीम की ओर से बच्चों को शुभकामनाएं देते हैं। और ये सारे बच्चे जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह के अलग अलग स्कूल से और कॉलेजेस से हैं वो इस कैंप को संपन्न करने के बाद एक नए जोश और उत्साह के साथ, बेसिकली इस कैंप में हम ऐसे लीडरशिप क्वालिटीज उनके अंदर तैयार करना चाहते हैं जो किसी भी परिस्थिति में उस समय की आवश्यकता के अनुसार समाज और राष्ट्र के हित के लिए ज़रूरत हो उसमें वो पूरी और अपना जो योगदान है वो दे सकें और उसको वो पूरा करने में सफल होंगे, ऐसी आशा और अपेक्षा के साथ उनको शुभकामनाएं देते हुए अपनी बात को समाप्त करता हूं। धन्यवाद। तो आइए अब हम इसी विषय में श्री निमाय चंद्र परमानिक, चीफ जनरल सेक्रेटरी नेशनल इंटीग्रेशन कैंप, सर जो है इन्होंने ही इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज किए, तो आइए हम इनसे बात करते हैं। नमस्कार, गुड मॉर्निंग। हम लोग यहाँ नेशनल इंटीग्रेशन कैंप कर रहे हैं, हमारा सेंट्रल कल्चरल साइंस एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन का सिल्वर जुबली ईयर है, इसलिए हम लोग ये अच्छा प्लेस है पोर्ट ब्लेयर एंड JNRM इसको हम चूज़ किया है। ये इन्हें यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा है। हमारा यहाँ तमाम पोर्ट ब्लेयर से 700 स्टूडेंट पार्टिसिपेट किया है और फैकल्टी, टीचर्स, प्रोफेसर एंड साइंटिस्ट मिला के हम लोग 800 ऑफिस सब मिला के यहाँ काम कर रहे हैं स्टूडेंट को आगे बढ़ाने के लिए। आजकल का दिन में स्टूडेंट को सब कुछ जानकारी है लेकिन उसको सटीक सही ढंग से सही जगह में पहुँचाने के लिए हम लोग यहाँ आए हैं, कुछ उन लोग को एक्स्ट्रा नॉलेज देने के लिए डिफरेंट टाइप ऑफ नॉलेज यहाँ दे रहे हैं। फिजिकल एजुकेशन का मीडियम में, कल्चरल एजुकेशन का मीडियम में और साइंटिफिक सेमिनार का मीडियम में, इसलिए इन लोग को ये जो स्टूडेंट कम्युनिटी है इसको बुनियादी बहुत स्ट्रांग होगा और अच्छा भी होगा, ये लोग आगे बढ़ सकते हैं और हमारा यहाँ पार्टिसिपेट करने के लिए वो लोग जितना मेहनत कर रहे हैं हम लोग को आशा है वो लोग जरूर अपना करियर में सफल होंगे। और हमारा हम लोग लास्ट में एक सर्टिफिकेट देते हैं जो ऑल इंडिया लेवल का सर्टिफिकेट है, इसके एग्ज़ाम में उसको काम आएंगे, डिफरेंट प्लेसेस में इंटरव्यू के लिए जो इसको नंबर मिल रहा है, हमारा सर्टिफिकेट के वैल्यू है इसके ऊपर नंबर भी उनको ऐड होगा, इसलिए हम लोग वेरी सक्सेसफुल कैंप कर रहे हैं जो हमारा 24-31 दिसंबर होगा। तो हम लोग आशा करते हैं जितना स्टूडेंट अच्छा से ये लोग कैंप पर ट्रेनिंग लेंगे तो अपना करियर में अच्छा बनेगा, आगे भी अच्छा से बढ़ सकते हैं। थैंक यू। और हम आशा करते हैं कि इस बार जितने भी बच्चों ने भाग लिया है, जैसा कंटिमुटू सर ने बताया करीबन 700 बच्चों ने भाग लिया है, तो हम आशा करते हैं ये कैंप यहाँ पर दोबारा लगे और उस कैंप में इससे ज़्यादा, इससे दुगना बच्चे जो है इसमें पार्टिसिपेट करें। और इसी के साथ ही मैं रोहित, कैमरामैन महेश नारायण के साथ न्यूज़ आप तक, धन्यवाद। अंडमान से जुड़ी सभी छोटी बड़ी खबरें देखने के लिए हमारे अपने न्यूज आप तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें। हमारा अपना
न्यूज़ आप तक, अब सच देखेगा अंडमान।